हेलो स्टूडेंट्स, तो आपने ये न्यूज़ अभी करेंटली सुना होगा कि मध्य प्रदेश में कफ सिरप लेने से जो छोटे बच्चे हैं, 2 साल से कम जो बच्चे हैं, उनका मौत हो गया है। ठीक है। और जो राजस्थान है वहाँ भी कुछ केसेस आए हैं, छत्तीसगढ़ में भी इसको देखा गया है। तो इन तीनों राज्य पे इसको बंद कर दिया गया है और इसी के बारे में आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो देखो, कफ सिरप लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। अगर आपका एज 5 साल से ज़्यादा है तो कफ सिरप लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जो 5 साल से कम बच्चे हैं उसको तो WHO ने, FDA ने और AAP, अमेरिकन अकेडमी ऑफ पेडियाट्रिक, ये तीनों संस्था ने पहले ही हेल्थ एडवाइजरी जारी कर चुके हैं कि जो कफ सिरप होता है वो डेंजरस हो सकता है बच्चों को लेने के लिए और इवन डेथ भी हो सकती है। देखो, होता क्या है, जो छोटे बच्चे होते हैं, स्पेशली जिसका उम्र 2 साल से कम है, उनके बहुत सारे ऑर्गन बर्थ के बाद भी डेवलप होते रहता है। जैसे लीवर, किडनी फुली डेवलप नहीं हुआ रहता, उस टाइम वो डेवलप हो रहे हैं। और उस टाइम कुछ आप हेवी ड्रग दे दो, जैसे कफ सिरप में रहता है एंटीहिस्टामिनिक ड्रग, नेसल डीकंजेस्टेंट ड्रग, कोडिन लाइक जो ड्रग रहते हैं, ये सारे ड्रग बहुत सारे साइड इफेक्ट कॉज कर सकते हैं उनको। ठीक है, जो सीरियस हो सकता है और जान भी जा सकता है। अगर क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है ये मैं बात करूँ तो देखो, सबसे पहला जो प्रॉब्लम आ सकता है कफ सिरप से, उससे रिस्पिरेटरी डिस्प्रेशन, मतलब जो सांस ले रहे हैं बच्चे वो बंद हो सकता है, धीरे धीरे स्लो हो सकता है और बंद हो सकता है कम्प्लीटली, जिससे जान जा सकता है। सेकेंड जो प्रॉब्लम है वो कार्डियोवास्कुलर, हार्ट से रिलेटेड। हार्ट भी उन लोग का क्या है, एरिथमिया हो सकता है, मतलब जो रिदम है हार्ट का, बीटिंग का, वो कम ज़्यादा हो सकता है। हार्ट फेलियर देखा गया है बच्चों में। सेंट्रल नर्वस सिस्टम, उसको भी इफेक्ट कर सकता है, जिससे ड्रॉजीनेस, हेलुसिनेशन प्रॉब्लम, ये सब आ सकता है। मेंटल प्रॉब्लम बच्चों में आ सकता है। तो ये सभी प्रॉब्लम की वजह से बच्चों का जान भी जा सकता है। अब बात आ जाता है कि इतना सारा प्रॉब्लम होने के बाद, साइड इफेक्ट होने के बाद बच्चों को कफ सिरप दिया ही क्यों गया। तो देखो, इसमें डॉक्टर का भी गलती हो सकता है या पेरेंट्स का भी गलती हो सकता है। कुछ पेरेंट्स जो है बिना डॉक्टर को दिखाए बच्चों को कफ सिरप देने लग जाते हैं। हाँ, तो ये मैं नहीं जाऊँगा किसका गलती था, लेकिन यहाँ पर जो रिकमेंडेशन है WHO का, वो स्ट्रिक्टली पहले ही लिख दिया गया है कि बच्चों को कफ सिरप नहीं देना है। हाँ, कुछ सेफ अल्टरनेटिव्स उन लोग बताए थे WHO ने, उसको कोई फॉलो नहीं करता आज के टाइम में। जैसे कि सेलाइन ड्रॉप देना, नेज़ल ड्रॉप आता है सेलाइन, वो दे सकते हो, उससे नेज़ल डिकंजेशन खुलता है। ठीक है, बच्चे सांस ले सकते हैं उससे, जो उन लोगों को कफ के टाइम में और जो सर्दी के टाइम में प्रॉब्लम होता है वो इजीली उन लोग सेलाइन ड्रॉप से सॉल्व कर सकते हैं। कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर दे सकते हैं, जो कि एयरवे को थोड़ा सॉफ्ट करेगा, आराम देगा, ये हम लोग दे सकते हैं। बच्चों को हाइड्रेटेड रखना बहुत ज़रूरी है, फ्लूइड इंटेक उन लोग का बढ़ाना पड़ेगा। ब्रेस्ट फीडिंग इज़ द गुड वे। और इसके साथ साथ हम लोग हनी दे सकते हैं। अगर बच्चे का उम्र 1 साल से ज़्यादा है तो उसको हनी दे सकते हो। हनी से भी यहाँ पर खराश नहीं होता, आराम मिलता है बच्चों को। तो ये सब कुछ रेमेडीज है जो WHO ने पहले ही रिकमेंड किया, लेकिन उसको कोई फॉलो नहीं करता अभी के टाइम में, और इस टाइप के घटना हमको देखने मिलता है। अगर आपके घर भी छोटे बच्चे हैं तो ये वीडियो शेयर कीजिए उन सभी को और अपने बच्चों को इस प्रॉब्लम से बचाइए, क्योंकि जानकारी ही बचाव है। ठीक है, याद रखिए। मीट यू सून ऑन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन